क्या पैर फ्रैक्चर होने के कारण किसी की जान जा सकती है? ये केस है रांची का। रांची के अंदर एक जगह पड़ती है लातिया। वहां पर एक राजू कुमार रंजन नाम का एक लड़का होता है 18 साल का, जो कि बाइक से जा रहा होता है। उससे उसका एक्सीडेंट हो जाता है जिसमें उसका पैर फ्रैक्चर हो जाता है। अब उसकी फैमिली उठाकर उसको रांची ले आती है। रांची में एक राज हॉस्पिटल है, वहां पर उसको एडमिट कर देते हैं। अब हॉस्पिटल वाले बोलते हैं कि पैर में सर्जरी करना होगा, तो सर्जरी शुरू हो जाता है। सर्जरी करने के बाद हॉस्पिटल वाले इनकी फैमिली को बोलते हैं कि इनके पैर में इन्फेक्शन हो गया, पैर में एब्यूट करना होगा। एक आध दिन के बाद बोलते हैं कि इन्फेक्शन इनकी पूरी बॉडी में फैल गया। उसके बाद इनको आईसीयू में ट्रांसफर करते हैं, फिर इनको वेंटिलेटर पर डाल देते हैं, जिसके 40 दिन के स्ट्रगल के बाद उस लड़के की मौत हो जाती है। फैमिली का कहना है कि जब इसका सर्जरी हुआ था तो सर्जरी के 3-4 दिन बाद तक इसको देखा ही नहीं, नेग्लेक्शन किया गया, इनका प्रॉपर ड्रेसिंग नहीं करा, और ड्रेसिंग ना करने की वजह से पूरा इन्फेक्शन इनकी पूरी बॉडी में फैल गया। उसके बाद हॉस्पिटल वाले इनकी फैमिली को बिल देते हैं भाई साहब 24 लाख रुपए का। फैमिली वहां पर हंगामा करने लगती है, चिल्लाने लगती है, तो हॉस्पिटल वाले वहां पे बाउंसर बुला लेते हैं, गार्ड्स को बुला लेते हैं, तो गार्ड्स इनकी फैमिली के साथ मारपीट करने लगते। अब ये वीडियो रिकॉर्ड होता है, सोशल मीडिया पर वायरल हो जाता है। वायरल होने के बाद ये चीज हेमंत सोरेन के कान में चली जाती है, तो हेमंत सोरेन ने एक स्पेशल ऑर्डर दिया है वहां के पुलिस कमिश्नर को कि इसके ऊपर प्रॉपर कार्रवाई होनी चाहिए। वैसे मैं बताता हूँ, ये जो हेल्थ केयर बिजनेस है ना, ये एक तरह का कार्टल है। जब भी आप किसी को हॉस्पिटल में एडमिट करवाने जाओगे, सबसे पहले आपसे एक फॉर्म भरवा लिया जाता है। वहां पर आपसे पूछा जाता है कि आपका ऑक्यूपेशन क्या है, यानी वो आपके ऑक्यूपेशन के हिसाब से आपकी सैलरी जानना चाहते हैं, आपकी औकात जानना चाहते हैं, और फिर अपने हिसाब से आपकी औकात के हिसाब से आपसे पैसे निकलवाते। मान लो आपने बोल दिया कि आप इंश्योरेंस वाले हो, तो उस हिसाब से जब तक लिमिट क्रॉस ना करवाए तब तक आपका इलाज करते रहे। और यही सारा इलाज करने के चक्कर में किसी के बॉडी में इन्फेक्शन फैल जाता है, किसी को कोई बीमारी हो जाती है, और उसके बाद ये सुनो, जब कंपनी में क्लेम करने जाते हैं तो कंपनी क्लेम रिजेक्ट कर देती है, ये बोलकर कि इस बीमारी में तो इतना पैसा लगना ही नहीं था, इसमें तो भर्ती ही नहीं होना। भाई ये जो बिजनेस है ना, इसके लिए इंडिया के सिस्टम को ध्यान देना चाहिए। और भाई अगर आप किसी को हॉस्पिटल में एडमिट कर रहे हो तो वो एवरी डे बिल मांगो, आइटम वाइज बिल मांगो, उनसे पूछो कि आप ये पैसा किस चीज का ले रहे हो। इससे आप फ्रॉड होने के शिकार से बच सकते।